हेलो नमस्कार दोस्तों। आज हमारे पास साइन एशिया है BS4 गाड़ी, जो कि देख सकते हैं। और इसमें आवाज़ है जो बिहार से आया है। तो मिस्त्री भाई बोले कि इसका इंजन काम करना पड़ा। हम चलो आइए हम सब मिलकर देखते हैं। दिखाइए थोड़ा सा जी। यहाँ पर आवाज़ इसका पहले देख लेते हैं। इसका इसका यही आवाज़ है। और इसके चलते किसी मैकेनिक दोस्त ने बोला है कि इसका पूरी इंजन करना पड़ेगा। इसका आवाज़ देख सकते हैं। इंजन नहीं करना पड़ेगा। इसको बाहर से कैसे ठीक कर दें, चलिए हम बताते हैं। पहले इसको पहले इसका ये खोले ना टेंशनर को, इधर दिखाई जी। टेंशनर कैसे खोले ना, किसी मैकेनिक दोस्त ने बोला था कि फुल इंजन खुलेगा, नहीं फुल इंजन नहीं खुलेगा। किसी दोस्त ने बोला था क्रैंक इसका आवाज कर, क्रैंक इसका आवाज नहीं कर रहा। देखिए अभी 2 मिनट में इसका बीमारी सॉल्व हो जाता है। 200-300 चलते कितना मैकेनिक दोस्त खोल देते हैं इंजन। 8,000 10,000 लगा। देखिए हाँ भैया क्या खराब, ये पूरा सटा हुआ है। ये देखिए ये सटल ये पूरा निकल रहा है, इतना लंबा रहना चाहिए। देखिए ये है पुराना, ये है नया, ये सटल है। इसको देखते हैं यहाँ पे बात है इसकी कहाँ भैया। इसको ऐसे समा के इसको पहले ऐसे लॉक कर लेना है। लॉक करके कर देना है। वैसे वैसे कर देना, इसको लॉक से हटा देना। देख सकते हैं इसका और इसको चालू करके देख लेना। देखिए इसका आवाज बिल्कुल नया की तरह हो गया। देख सकते हैं छोटा बीमारी 200 तक चलते कितना पूरा फूल में खोल लेता है। इसी चलते नहीं, कृपया ध्यान देकर काम करिए ताकि नुकसान नहीं होना चाहिए कस्टमर जी को। फिर ज़्यादा वीडियो को शेयर करें, लाइक करें, बीमारी के लिए संपर्क करें। ठीक है।